जान गई है। मध्य प्रदेश पुलिस ने कफ सिरप के मालिक रंगनाथन गोविंदन को चेन्नई से गिरफ्तार कर लिया है। बड़ी खबर, रंगनाथन पर 20,000 रुपए का इनाम भी रखा गया था। यह भी जानकारी सामने आ रही है कि रंगनाथन देश से भागने की भी फिराक में था, क्योंकि उसके परिवार के लोग सऊदी अरब या दूसरे जगहों पर रहते हैं, लेकिन इससे पहले ही पासपोर्ट को लेकर एक्टिविटी या पासपोर्ट को लेकर दरख्वास्त मध्य प्रदेश पुलिस ने शुरू कर दी थी कि पासपोर्ट को बैन कर दिया जाए, पासपोर्ट पर रोक लगा दी जाए। लेकिन आज चेन्नई से रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया गया है। उधर कफ सिरप से बच्चों की मौत का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है। पीआईएल पर सुप्रीम कोर्ट सुनवाई के लिए तैयार हो गया है। सुप्रीम कोर्ट में कल कफ सिरप मामले पर सुनवाई होगी। याचिका में दवा सुरक्षा तंत्र की जांच की मांग की गई है। याचिका में सीबीआई से जांच कराने की मांग रखी गई है। अलग अलग राज्यों में जांच होने से जवाबदेही तय करने में दिक्कत है, जिससे बाजार में खतरनाक दवाइयां पहुंच रही हैं। याचिकाकर्ता ने ये बात सामने रखी है, लिहाजा सुप्रीम कोर्ट कल सुनवाई के लिए तैयार हो गया है। उधर छिंदवाड़ा एसपी अजय पांडे ने इंडिया न्यूज से एक्सक्लूसिव बातचीत की। उन्होंने बताया कि कैसे पुलिस कोल्ड ड्रिफ्ट त्रासदी में क्या कुछ कार्रवाई कर रही है और कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप बनाने वाली कंपनी के मालिक रंगनाथन को एसआईटी ने गिरफ्तार कर लिया है। छिंदवाड़ा में किडनी फेल से बच्चों की मौत का मामला लगातार सुर्खियों में है। अब तक तकरीबन 20 से ज़्यादा बच्चे जो हैं उनकी किडनी फेल होने की वजह से मौत हो चुकी है। और किडनी फेल होने का कारण कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप को माना जा रहा है, क्योंकि कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप में 48.6% डाइथिलीन ग्लाइकॉल जो है वो पाया गया है। ये तमिलनाडु सरकार की जांच रिपोर्ट कहती है। कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप प्रिस्क्राइब करने वाले डॉक्टर प्रवीण सोनी पर 5 अक्टूबर को छिंदवाड़ा पुलिस ने एफआईआर दर्ज की और अब प्रवीण सोनी जो हैं वो सलाखों के पीछे हैं। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री भी इस पर कड़ा रुख जो है वो अपनाए हुए हैं, जिसके बाद एक एसआईटी गठित हुई और एसआईटी कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप कंपनी के ओनर यानी श्रीसन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड के जो ओनर हैं, जो प्रोप्राइटर हैं रंगनाथन गोविंदम को पकड़ने के लिए रवाना हुई और 24 घंटों के अंदर एसआईटी को सफलता मिली है। मेरे साथ छिंदवाड़ा के एसपी अजय पांडे जी मौजूद हैं। इस पूरी कार्रवाई पर उनसे जानकारी लेते हैं। सर, जैसा कि आप लोगों की एंट्री हुई है 5 अक्टूबर को इस पूरे मामले में, तो किस तरह से ये एसआईटी जो है वो गठित हुई और क्या कार्रवाई जो है वो अंजाम दी गई? संबंधित प्रकरण में एफआईआर जो है 5 तारीख को ही कायम की गई थी और उसकी गंभीरता को देखते हुए आईजी जोन जबलपुर सर के द्वारा जो है एक एसआईटी का गठन किया गया था। एसआईटी में 12 लोग थे और उसमें एसआईटी गठन करते समय ये ध्यान रखा गया था उसमें न केवल पुलिस ऑफिसर्स हों, उसमें ड्रग इंस्पेक्टर्स भी थे, प्लस हमारे साइबर के ऑफिसर्स भी थे। और हमें मतलब इसको प्रकरण को जो है और मजबूती प्रदान करने के लिए हमारी जो लीगल शाखा जो होती है उसके भी सदस्य इसमें थे। और मुकदमा जैसे कायम हुआ, सेलेक्टेड लोगों को जो है उसमें रवाना किया गया चेन्नई के लिए। और चेन्नई रवाना होने के बाद उनके पास में बहुत ज़्यादा की जानकारी नहीं थी। जानकारी के तौर पे केवल उनके पास में फार्मास्यूटिकल कंपनी का एड्रेस था, लेकिन रास्ते में उन्होंने लगातार जानकारियाँ लेते गए और तब ये मालूम पड़ा कि कंपनी वहाँ पे है ज़रूर, लेकिन उसका मालिक जो है वो ओनर रंगनाथन वो चेन्नई रहता है। तो लोकल पुलिस से संपर्क किया गया, लोकल पुलिस से भी उसकी जानकारी उठाई गई तो मालूम पड़ा कि वो घर पर नहीं है, घर में उसकी पत्नी बच्चे कोई नहीं थे। तो उसके बाद फिर लगातार हम दबिश देते रहे, जहाँ संभावित स्थान हो सकते हैं उसके जो रिश्तेदार थे उनके यहाँ पे पता भी किया, लेकिन कहीं नहीं मिला। फिर जो है टीम के द्वारा और अधिक सघन तरीके से उसकी जो है पड़ताल चालू किया गया और सीसीटीवी फुटेज वगैरह देखे गए तो कहीं से उनको क्लू लगा और उस आधार पे फिर जो है फर्दर उनके द्वारा काम करते हुए उसको राउंड अप किया गया। सर, ये नेशनल लेवल पे बहुत हाइप है, मामला सेंसेशनल भी है, क्योंकि जाहिर सी बात है बच्चों की मौत हो रही है। सबकी नज़रें जो हैं वो छिंदवाड़ा पर है, पुलिस की कार्यप्रणाली पर है कि आगे आने वाले वक्त में छिंदवाड़ा पुलिस और क्या कर सकती है। तो सर, इसमें क्या ऐसा लगता है कि आने वाले समय में जब तथ्य खंगाले जाएंगे तो इसमें आरोपी बढ़ने की संभावना है?
जैसा कि अभी मुकदमा केवल अभी 5 तारीख को ही कायम हुआ है और हमारी बहुत ही प्रारंभिक कार्रवाई है। प्रारंभिक कार्रवाई में जो नामजद लोग थे उसके खिलाफ तो हमने इमीडिएटली जो अपने एक्शन लिया और अभी इनसे फर्दर जो पूछताछ की जाएगी तो उसमें और भी तथ्य सामने आएंगे। पूरा हो सकता है कि उनकी ट्रेल हमें समझ में आए कि प्रोक्योरमेंट कहाँ से करते थे, उसको किस तरीके से जो है उसका वितरण होता था, डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता था और उसमें उन सब में जो भी दिक्कतें आई, जो फैक्ट्स आएंगे उसमें, उसके हिसाब से फिर हम जो है कार्रवाई करते चलेंगे। सर, जो कोल्ड ड्रिंक सिरप है इसका सबसे ज़्यादा जो कंजप्शन है वो जबलपुर जोन में हुआ है और कहा जा रहा है कि छिंदवाड़ा ही सबसे ज़्यादा इसकी खेप आती थी। तो सर, क्या प्रवीण सोनी और कोल्ड ड्रिंक सिरप बनाने वाली कंपनी के ओनर का कोई इंटरलिंक समझ में आया सर इनिशियली? जी, ये कुड बी वन ऑफ द पॉसिबिलिटीज़, ये बिल्कुल हो सकता है और लेकिन ये विवेचना का ही एक पार्ट है। हम देखेंगे कि उसमें हम ऐसा कुछ लिंक है तो फिर उसको उसके हिसाब से फिर सर, नेक्स्ट्रा डीएस नाम की एक सिरप के बारे में और आ रहा था, तो इसको लेकर कोई नेक्स्ट डीएस के बारे में अभी हमने कोई उसकी एक जो ड्रग जो डिपार्टमेंट है वो अलग से उसके बारे में जानकारी और उसकी जांच कर रहा है। अभी फ़िलहाल जो हमने उसको अभी उसके बारे में जानकारी ले ली। सर, एनी इंटरनेशनल कनेक्शन रंगनाथन के? पॉसिबिलिटी थी कि ये विदेश चला जाता। ये मालूम पड़ा था कि बच्चे इसके अमेरिका रहते हैं, कतर भी रहते हैं, तो अगर इसके पास में वैलिड वीज़ा होता तो ये चला भी जाता। तो उसके लिए हमने प्रयास किया, वीज़ा उसका जो है इम्पाउंड करने के लिए हमने आवेदन दिया हुआ था यहाँ पे कोर्ट में। पासपोर्ट नंबर लिया गया उसका, पासपोर्ट इम्पाउंड करने के लिए हमने आवेदन दिया था। पासपोर्ट के बारे में जानकारी ली, रीजनल पासपोर्ट ऑफिसर है उनसे, और लेकिन चूँकि दबिश काफ़ी अच्छी थी, हर तरह से प्रयास किए जा रहे थे, तो इसको भागने का मौका नहीं मिला। मेरा आखिरी सवाल, तमिलनाडु पुलिस और तमिलनाडु सरकार ने सहयोग किया आप लोगों को? जी, जो लोकल पुलिस स्टेशन हैं उनके द्वारा जो है प्रकरण की गंभीरता वो भी उनने भी समझी। उनको भी पहले बताया गया था कि किस काम से टीम आ रही है और क्या है प्रकरण, उनकी जानकारी थी वो। और चूँकि एक आपने जैसे खुद भी बताया कि एक नेशनल न्यूज़ में सभी लोगों की जानकारी है, तो उनको इस मामले की गंभीरता मालूम थी, तो हमें जो अपेक्षित जो सहयोग था वो मिला उनसे। ये तो छिंदवाड़ा एसपी अजय पांडे। काफ़ी सारे चैलेंजेस जो हैं वो सामने आए एसआईटी के, लेकिन इसके बावजूद एसआईटी ने रंगनाथन को गिरफ्तार कर लिया है। हालांकि ये चांसेस थे कि वो अमेरिका या गल्फ़ जा सकता है, लेकिन फ़िलहाल वो एसआईटी की गिरफ्त में है और सबको इंतज़ार है कि रंगनाथन कब छिंदवाड़ा पहुँचता है। छिंदवाड़ा से मैं आफाक हुसैन, इंडिया न्यूज़ के लिए। वहीं कफ सिरप मामले में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव से बातचीत की हमारे संवाददाता शाहिद अंसारी ने। उन्होंने क्या कुछ कहा, सुनिए। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव जी हमारे साथ हैं। इस वक्त मुंबई आए हुए हैं और इन्वेस्टमेंट मध्य प्रदेश इस प्रोग्राम को लेकर आए हैं। हम उनसे बातचीत करेंगे। सर, क्या मकसद रहा है, किस सिलसिले में मुंबई आना हुआ? देखिए, हमारा अपना उद्योग निवेश का अभियान चल रहा है और 2025 को तो हमने निवेश एवं रोजगार वर्ष डिक्लेयर किया है। अलग अलग राज्यों में जाकर के इंटरेक्टिव सेशन करके वे हम लोगों को निवेश के लिए आमंत्रित करते हैं। हमारी पॉलिसियाँ, हमारे काम के बलबूते पर जो मध्य प्रदेश की विशेषताएँ हैं, जैसे पर्याप्त लैंड बैंक है, सरप्लस बिजली है, कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, देश के मध्य में है, जो निवेश करते हैं उनको बहुत जल्दी लैंड अलॉटमेंट से लेकर के सरलीकृत रूप से उनको निवेश खड़ा करने की पूरी मदद करते हैं। हमारे यहाँ कभी हड़ताल नहीं होती, लेबर भी बहुत सस्ती है, बहुत अच्छी है। ऐसी कई अच्छे विशेषताओं को लेकर मध्य प्रदेश के कई राज्यों में से हमारा ये दौरा भी चला और मैं आज महाराष्ट्र मुंबई आया हूँ। लगभग 49,000 करोड़ के निवेश के प्रस्ताव हमको मिले हैं और कई लोगों ने बहुत हमसे जुड़ करके आगे बढ़ने की संभावना जताई है, उसी पर हम काम कर रहे हैं। मतलब रिस्पॉन्स जो है मुंबई आना और ये बेहतर रहा है? 100%। जैसा हमने पिछले 2 साल से लगातार ये अभियान चलाया हुआ है, देश के अंदर भी, देश के बाहर भी, हमारे राज्य के अंदर भी, दूसरे राज्यों के अंदर भी ये अभियान चल रहा है। सर, एक अहम सवाल है जो पूरे देश में खबर बनी हुई है कि कफ सिरप को लेकर आपने कार्रवाई तो की है और आरोपी भी गिरफ्तार हो गया है। अब अगली कार्रवाई की प्रक्रिया क्या रहेगी? देखिए, हमारी सरकार सुशासन के लिए जानी जाती है। जहाँ कहीं लापरवाही होती है हमारी कार्रवाई होती है और ये देखा कि तमिलनाडु की फैक्ट्री ने वहाँ से जो ड्रग बनी है या दवाई बनी है, ये तमिलनाडु सरकार को चाहिए कि वो ऐसी घटनाओं को बढ़ाए न। और कांग्रेस आप विरोध करती तो हम कांग्रेस वालों से कहिए कि जाइए आप तमिलनाडु जाकर विरोध करो। अब हम हर किसी जीतू पटवारी से लेकर सबसे आओ तमिलनाडु का बोल के देखो ना एक बार।
मध्य प्रदेश तो कार्रवाई भी कर रहा है, दबोच के लेके भी आ रहा है जो गलती कर रहा है, लेकिन कांग्रेस दोहरा चरित्र जीती है, मुझे बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है। बात नज़रिए की ही है, कांग्रेस का जो नज़रिया रहा है, इस नज़रिए के बाद ही मेरा एक सवाल है कि अब आम लोग जो है इस चीज़ से कैसे बेदार हों। ये आप एक मुख्यमंत्री हैं, आप बोलेंगे शायद आपकी बात लोगों तक ज़्यादा आसानी से असर करेगी। देखिए, एक तो जो हमारे मेडिसिन से जुड़े हुए सभी लोगों से भी कहना चाहेंगे कि ये दवाइयों को लेकर के जो हमारी अवेयरनेस भी चाहिए, और ख़ास करके मेडिसिन के बाद डॉक्टरों से कहेंगे कि आप ऐसी कंपनियों से, ऐसे राज्य की दवाइयों को ज़रूर चलाएं जिससे भविष्य में इस प्रकार की चुनौती से बचा जा सकता है। हम सब उनके साथ हैं, अच्छे काम में सरकार सपोर्ट करती है, लेकिन गलत काम को बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो ये थे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री जिन्होंने आपके सामने अपनी बात रखी। बात जब आती है तो एक अहम बात यह है कि कार्रवाइयों का सिलसिला जो है सख्त हो रहा है और आने वाले वक्त में इस तरह करने वालों पर